मे बी अभी सिटी में दोबारा से चक्कर ना लगे अगले 2-3 दिन, तो ईद आ जाएगी। तो बड़े टाइम से एक चीज़ को मैं मिस कर रहा हूँ, वो मुझे ईद के लिए चाहिए। तो लिस्ट वही तैयार है, अभी चलते हैं सिटी में। तो फिर इंशाल्लाह आपको बाकी चीज़ें भी दिखाते हैं। तो पिछले 2-3 दिन यार बारिश हुई थी काफ़ी ज़्यादा, और मैं अपनी गाड़ी को बाहर लेके गया था, मेरी गाड़ी गिर गई थी। फ्रंट लाइट इसकी टूट गई थी, क्लच का थोड़ा सा इशू हो गया था, और इसके प्लग में भी आई थिंक पानी चला गया था, जिसकी वजह से ये प्रॉपर वर्क नहीं कर रही थी। तो सबसे पहले मैंने गाड़ी का काम करवाया है, गाड़ी का प्लग चेंज करवाया है। इसके अलावा और जो छोटा मोटा काम था वो मैंने करवाया है। सेकंड पे मैंने इसकी फ्रंट लाइट चेंज करवाई है, नई लाइट लगवाई है, ताकि यार प्रॉपरली जो है ना हर चीज़ वर्क करे। रात का टाइम वैसे भी लाइट जो है वो बहुत ज़्यादा कम थी,